आप जानिए ग्लोए के फ़ायदे। हेलो एवरीवन। जैसे कि अभी कोविड बहुत ज़्यादा फैल रहा है, अभी थोड़ा सा रेट डाउन हुआ है, बट आप कोशिश कीजिए दिन में आप 2 या 3 बार गर्म पानी पीजिए और एटलीस्ट कम से कम आप 2 बार स्टीम लीजिए। और आपने ग्लोए के बारे में सुना ही होगा, ग्लोए बहुत हेल्दी और आपके इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग करता है। तो आप ग्लोए थोड़ा सा आप लीजिए। ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है अगर आप रात में उसका ऊपर का छाल हटा के उसको थोड़ा सा कूट के क्रश करके और आप उसे सुबह अपना क्या बोलते हैं उबाल कर आप उसे पीजिए। इट्स रियली वेरी हेल्पफुल। तो ये इसमें 3 होते हैं, पित्त, वात और कफ। तो पित्त है में अगर आपको कोई भी स्किन का प्रॉब्लम है या आपको पिंपल्स होते हैं या कुछ भी होता है तो आप कोशिश कीजिए कि आप थोड़ा सा गिलोय में आंवला का रस या आप शक्कर, जो गुड़ का शक्कर होता है, आप उसे मिला के लीजिए। और अगर आप वात रोगी हैं, आपको गैस बनती है या आपको जोड़ों में बहुत दर्द रहता है, तो उसमें आप गिलोय में थोड़ा सा आप घी मिला लीजिए और तब आप उसे लीजिए, तो वो बहुत यूज़फुल होता है। और अगर आप कफ आपको बहुत रहता है, कोल्ड कफ या अस्थमा, ठीक है, आपको ये सारी इश्यूज़ हैं, तो आप कोशिश कीजिए कि गिलोय में आप थोड़ा सा हनी मिलाकर, गिलोय पानी में थोड़ा सा हनी मिलाकर आप लीजिए, तो वो बहुत अच्छा होता है। अच्छा, जैसे कि गिलोय का नाम संस्कृत में अमृता है, तो इट्स अ काइंड ऑफ अमृत, है ना। तो ये आपके इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग करता है। अगर आपको सर्दी ज़ुकाम बहुत ज़्यादा होता है और छींक आती रहती है, तो आपके लिए गिलोय का पानी बहुत यूज़फुल है। अच्छा, ये प्लेटलेट्स बढ़ाता है, चिकनगुनिया हो, डेंगू हो, मलेरिया और थाइटिस हो, तो हर चीज़ में ये एज अ मेडिसिन काम करता है। आपको अगर ठंड लगती है बहुत ज़्यादा, तो भी इसमें कुछ मेडिकल प्रॉपर्टी पाई जाती हैं, और आजकल तो ये मॉडर्न मेडिसिन में भी यूज़ होता है, तो आपको इसके यूज़ से आपको ठंड भी थोड़ी कम लगती है। तो आप ये यूज़ कीजिए और हमारी बॉडी का जो टॉक्सिक होता है उसे ये बड़ा ईजिली रिमूव करता है। तो लेकिन मैं दोबारा कहूँगी कि इसका इस्तेमाल आप 3 से 4 हफ्ते अगर आप रेगुलर कर रहे हैं, तो इसमें आप 2 हफ्ते का थोड़ा सा गैप दीजिए, उसके बाद आप दोबारा शुरू कीजिए। एंड जो छोटे बच्चे होते हैं 5 साल से नीचे, उन्हें ये गिलोय नहीं देना चाहिए। अच्छा, दूसरा, आप बच्चों की आँखें जिन्हें थोड़ा-सा विज़न कम हो गया या उन्हें दिखता नहीं है दूर का, तो आप कोशिश कीजिए कि गिलोय को आईलिड्स पर हाथ से या फिर ईयरबड से आप किसी से लगाइए, तो इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। और अगर आपको लेडीज़ को हैवी ब्लीडिंग होती है, तो आप गिलोय नहीं लेंगे। और अगर आपको ऑटो इम्यून डिज़ीज़ है या आप प्रेग्नेंट हैं या आपको फीडिंग मॉम है, ब्रेस्ट फीडिंग मॉम, तो आप बिल्कुल इसे अवॉइड करेंगे और आप इसे ग्लोए को नहीं लेंगे। आप डायबिटिक हैं और आप ऑलरेडी मेडिसिन ले रहे हैं, तो उसके साथ ही कॉन्टैक्ट ना करें। तो इसलिए आप डॉक्टर से बिना पूछे, आपको मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोलूँगी कि आप ये लें।